अभी देखते हैं वाटर जेट मशीनिंग। वाटर जेट मशीनिंग क्या होता है? पंप का यूज होगा। पंप का यूज होने से प्रेशर बढ़ेगा और जो प्रेशर है उसके साथ एब्रेसिव पार्टिकल, प्रेशर विथ एब्रेसिव पार्टिकल वर्कपीस पे इम्पैक्ट करेगा, उससे मेटल रिमूव होगा। ये हो गया इसका प्रिंसिपल। अभी देखते हैं उसका कंस्ट्रक्शन। कंस्ट्रक्शन में आएगा, पंप क्या करेगा? प्रेशर बढ़ाएगा। एक्यूमुलेटर क्या करेगा? एक्यूमुलेट क्या करेगा? पल्सेशन को एलिमिनेट करेगा। उसके बाद आता है कंट्रोल वॉल। कंट्रोल वॉल क्या करता है? प्रेशर को कंट्रोल करता है, फ्लो ऑफ वाटर को कंट्रोल करता है। उसके बाद आता है एब्रेसिव फीड। नोजल आता है, नोजल भी प्रेशर इंक्रीज करेगा। एब्रेसिव फीड आता है, एब्रेसिव फीड जो अपन एब्रेसिव पार्टिकल्स है उसकी फीडिंग होगी, मतलब एब्रेसिव पार्टिकल इंसर्ट करेंगे अपन एब्रेसिव ट्यूब के अंदर। तो एब्रेसिव पार्टिकल कौन से रहते हैं? एल्यूमिनियम ऑक्साइड, सिलिका, ये है एब्रेसिव पार्टिकल्स। एंड प्रेशर जो रहेगा सिस्टम में उसकी रेंज रहेगी फ्रॉम 1500 टू 4000 न्यूटन पर mm²। और जो एग्जिट डायमीटर है नोजल की उसकी रेंज रहती है 0.05 टू 0.35 mm। और देखते हैं अभी जो वाटर का प्रेशर रहेगा वो रहेगा, वाटर का जो प्रेशर रहेगा वो रहेगा 2100 बार टू 3500 बार। एंड जो एब्रेसिव पार्टिकल है उसकी एब्रेसिव पार्टिकल की साइज रहेगी 60, 80 और 100 नहीं तो फिर 120 माइक्रॉन्स इसकी साइज रहेगी। एब्रेसिव पार्टिकल जितना स्मॉल रहेगा उतनी फिनिशिंग आएगी, बट मटेरियल रिमूवल रेट जो रहेगा वो कम रहेगा। तो अगर एब्रेसिव पार्टिकल की साइज ज़्यादा रही तो फिर मटेरियल रिमूवल रेट ज़्यादा रहेगा बट फिनिशिंग नहीं आएगी। अभी देखते हैं उसकी वर्किंग में क्या होता है। पंप क्या करेगा? वाटर का प्रेशर बढ़ाएगा और एक्यूमुलेटर में जाएगा। एक्यूमुलेटर क्या करता है? पल्सेशन को एलिमिनेट करता है और रिजर्वॉयर भी है, मतलब वाटर स्टोर भी हो जाएगा उसमें। उसके बाद आता है कंट्रोल वॉल। कंट्रोल वॉल में क्या होगा? प्रेशर और जो वाटर का फ्लो है वो कंट्रोल हो जाएगा उसमें। उसके बाद आता है नोजल में प्रेशर इंक्रीज होगा। उसके बाद फिर एब्रेसिव फीड क्या करेगा? जो प्रेशर है वाटर है उसके साथ मिक्सिंग हो जाएगा मिक्सिंग चेम्बर में ये। फिर हाई वेलोसिटी वाटर जेट जो निकलेगी उसके साथ ये मिक्स होगा और फिर हाइड्रो एब्रेसिव जेट का इम्पैक्ट होगा वर्कपीस पे इम्पैक्ट होगा तो फिर मटेरियल रिमूव हो जाएगा।